परी बेटा, कल रात से मेरे पेट में दर्द हो रहा है। मेरे लिए ये दवाई खरीदने में मेरी मदद करो। अच्छा, मैं अभी लाई। आंटी आंटी, एक अंकल ने वो दवाई मुझसे छीन लिया। जूही तुम अरे मेरा एक्स बॉयफ्रेंड यहाँ क्या कर रहा है? तुमने मुझे छोड़ दिया और मैं लीला कंपनी का सीईओ बन गया। अगर तुम मुझसे विनती करोगे तो मैं तुमसे वापस से प्यार करने लगूंगा। मम्मी, क्या तुम्हारा एक बच्चा है? पति से डाइवोर्स हो गया। अब मैं अपने बच्चे को अकेले पाल रही हूँ। मेरी बेटी का पेट खराब है, वो दवाई मुझे दो। धन्यवाद। चलो परी, जल्दी चलो। अरे यार, ये कितना भारी है। मुझे गलत मत समझना, मैं बस तुम्हारी मदद करने आया हूँ। यहीं रख दो। आप बैठो, मैं आपके लिए पानी लेकर आती हूँ। परी, तुम्हारी मम्मी बहुत अच्छी है। मेरी तारीफें करना बंद करो और पानी पियो। बॉस, विदेश से एक क्लाइंट आई है, उनके साथ आपकी अर्जेंट एक मीटिंग है। ठीक है, मैं अभी आया। रवि, तुम्हारा कोट। परी मेरे साथ रहना चाहती है। परी मेरे साथ चलो। परी तुम्हारे साथ नहीं जाना चाहती। मेरी प्यारी बेटी मेरे साथ चलो। जूही और मैं जल्द ही शादी कर रहे हैं और अब से परी हमारी बेटी है। पार्ट 2 देखने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और कमेंट में लाल दिल भेजें।